कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। ठीक है, ये रहे। आप तो पूरा झुक रहे हैं। साइकिल चला। कहाँ से सर आप? हम सर बिहार से हैं, लेकिन आए कलकत्ता से। आप कलकत्ता से? आप बिहार से? वैसे कलकत्ता है, अब बिहार जाएंगे सीधा? अभी बिहार तो आपने हमारी वीडियो कलकत्ते देखी थी या किसी ने बताया था? कलकत्ते से देखे थे, अपने मोबाइल में देखे थे। अच्छा, मोबाइल में देखे थे। हमारे व्हाट्सएप पे या फेसबुक पे जो भी है, हमारा फेसबुक भी चलता है, व्हाट्सएप भी चलता है, और 12-12 की हमारी छुट्टी भी है। तो ये बताइए, आपने वहाँ से वीडियो देखी तो आप अपनी तकलीफ बताएं और आराम बताएं। हमारा क्या कहता है, S1, L4, L5 और 1 यही प्रॉब्लम था। डॉक्टर ने बतला दिया जो ऑपरेशन का नौबत है, ऑपरेशन कराना पड़ेगा। तो हम ये फेसबुक देखते देखते हम यहाँ डायरेक्ट चले आए। अच्छा, आपने ये सोचा कि मैं ऑपरेशन कराऊंगा तो ऑपरेशन में मैं ठीक भी हो सकता हूँ, नहीं भी ठीक हो सकता हूँ। तो हाँ, अब मेरा एक तो भतीजा था, उसने बोला जो चाचा आप ऑपरेशन में ना जाए, जहाँ तक हो दवाई से हो, ट्रीटमेंट से हो, जहाँ तक हो वही काम करें। अच्छा, अगर हमने ट्रीटमेंट दिया है आपको और आपने अपने ट्रीटमेंट लिया, कि हमारे ट्रीटमेंट से आप खुश है? नहीं है? हाँ, खुश है। खुश हैं तो आप अपने, तुम भी दिखाओ, कूद के, बैठ के, जैसे भी तुम्हें प्रॉब्लम लगे वो बताएं। और क्या आपको उठने बैठने की मना किया था या नहीं? नहीं, जो डॉक्टर साहब बतलाए हुए थे, जो झुक के नहीं काम करना है, बैठ के नहीं काम करना है। तो झुको और बैठो। अभी तो खैर कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। ठीक है, ये रहे। आप तो पूरा झुक रहे हैं। साइकिल चलाने के लिए मना किए हुए। साइकिल चलाओगे? बाइक चलाने के लिए मना। बाइक भी चलाओगे? और बताओ क्यों जी, और क्या बताएं इससे ज्यादा? और खूब खुश रहेंगे। आपको कोई प्रॉब्लम आती है उसके लिए हमें आपको दिक्कत नहीं। हमने देख करके भी लोगों को कहे जो कि चलिए साथ में, तो बोला जो आप पहले ठीक होके आओ तब हम। जी, हाँ। तो उन्हें भी ये मैसेज देना। तो ये बताइए, आप क्या मैसेज देंगे फिर? मैसेज देंगे जिन्हें भी ये सब तकलीफ है, वीडियो देखते हैं, अगर तकलीफ है तो ठीक हो जाएंगे आकर के अपना। इसमें कोई डरने की, घबराने की जरूरत नहीं है। ऐसे पैसा बेकार नहीं जाता। नहीं, पैसा बेकार। पहले तो लगता है ऐसा कि हाँ, क्या नाम है, मन में लगता है जो हो सकता है कहीं फ्रॉड हो जाए, लेकिन ये सब बात नहीं है। मन में विश्वास। तो आप खुश रहें और ठीक रहें और अच्छे भी रहें। ठीक है, ठीक है। और अपना काम भी करते रहें। ठीक है।